ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਜਿਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਲਗਾਤਾਰ ਚੱਲਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਕਿਸਾਨੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਦ੍ਰਿੜਤਾ ਨਾਲ ਖੜਾ ਹੈ ਪਰ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਦੇ ਘੁਟਾਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਰੀ ਬਣਾਈ ਰੱਖਣ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫੜਨ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਦਬਾਅ ਤੇ ਗੁੰਮ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਾ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਚਿੰਤਾ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਗੁਰਚਰਨ ਸਿੰਘ ਅਰੇਵਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਢੰਗ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ जिस विच नौजवानों का वड्डा योगदान सी पर 26 जनवरी नूं लाल किले विच जो कुछ भी होया उस तो बाद किसान सरकार दे दबाव हेठ उत्थे फस गए सन। अज जी जिहड़ी असीं तुहाडे नाल गल दी सांझ पा रहे हां ओह हैगा कि किसान संघर्ष जिहदे नाल कुल दुनिया दे लोक जिहड़े आ जुड़े आ। मैं समझदा कि इस पंजाब जां हिंदुस्तान दे नहीं जिहड़े साडी भाषा भी नहीं जाणदे साडे कल्चर नाल भी संबंध नहीं बहुत लोक उह वी जिहड़े आ इस दे प्रति अपनी जिहड़ी आ भलाई दी गल कर रहे आ। तो अज जी असी तुहाडे नाल गल कर रहे हैं उहदा मुख विशा यह है कि किसान आगुआं वल्लों जो नौजवान जज्बे नूं पिट दिखाई है तां किनाराकसी कीती है वह बहुत मंदभागी है ते जिहड़ा दिल्ली कमेटी के जिहड़े कार्ज ने जां श्रोमणी कमेटी के कार्ज ने वह शलाघाजोग ने। मैं इत्थे सब तो पहलां यह गल असी क्लीयर कर लीए तां कि कोई शंका ना रह जाए कि जिहड़ा अज की तरीक दे विच जिहड़ा संघर्ष चल रहा सिख स्टूडेंट फैडरेशन जदों तो संघर्ष चलिया उहदे नाल डटवीं हिमायती है किसानी झंडेठ असी उस दे विच शामिल हाँ अज भी हाँ गांह भी रहांगे असी उहदा डट के समर्थन करते हैं। किसानी जिहड़े आगू ने असी उहनां दा सत्कार करते हैं साडी उहनां दे खिलाफ कोई किसी तरह की कोई साडे मन दे अंदर भावना नहीं उहनां दी एकजुटता लई असी वचनबद्ध हाँ कि उहनां दी एकजुटता रहनी चाहिए है। पर हुण की आ वी पिछले दिनों के अंदर जो कुछ जिहड़ा वापरिया आम आवाम के अंदर तो साडे दिल के अंदर कुछ गल्लां ऐसियां ने जिहड़े शिकवे ने जिहड़े असी उहनां नूं अज जाहर किए ने असी चाहवांगे कि वह इन्हां गल्लां नूं मुड़ जिहड़ी आ सवारन। अज दी दिन ते विशेष गल इह आ कि जिन्हां दे करके जिहड़ा जिहड़ा संघर्ष उसरिया वह उहनां दे खिलाफ जिहड़ी जागरूकता पैदा की वह लोग इहदे विच सत्कारयोग ने जवान नौजवान का जज्बा उत्थे आ अथाह जोश है गुरु के सिधांत के पहरेदार वल्लों निभाया रोल है जिहदे करके संघर्ष की इस सिखर पहुँची है। तो असी यह गल करते हैं कि पिछले दिनी कई बार असी गल कर चुके हैं कि पिछले दिनी जिहड़ी किसान कुछ किसानी आगुआं वल्लों जिहड़ा जज्बे तो किनारा करना हाँ जी ते खालसाई निशान संघर्ष की रूह जिहड़ी है नौजवान उन्हां नूं पिट विखाउणा ऐसियां जिहड़ियां गल्लां सामने आईयां उहदे नाल जिहड़ा संघर्ष नूं ढाल लगण वर्गी गल आ असीं कहिंदे आ वी उहदा जिहड़ा भविख आ ਉਹ ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਚਿੰਤਾ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਸੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ 'ਤੇ ਮੁੜ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕੀਤੀ ਆ ਚਾਹੇ ਉਹ 26 ਦਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਟਕਰਾਅ ਹੋਵੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਮਾੜੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਈਆਂ ਜਬਰ ਸਰਕਾਰੀ ਜਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਟੱਕਰ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪਣਾਉਣਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਖੜਨਾ ਇਹ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਲੋੜ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ ਕਿ 26 ਵਾਲੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਕਿ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਘਟਨਾ ਨਹੀਂ ਵਾਪਰੀ ਪਰ ਜਿਹਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਿਸਾਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਲਈ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਰਸਤਾ ਦਿੱਤਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਹਾਲਾਤ ਬਣਾਏ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਆ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਹੋਰ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੁਨਾਹ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਪਰ ਉਦੋਂ ਲੋਕ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋਏ ਗੋਲੀਆਂ ਵੱਜੀਆਂ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਟਰੈਕਟਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ 'ਤੇ ਗੋਲੀ ਵੱਜੀ ਉਹ ਕਿਨਾ ਉਹ ਆਪਦਾ ਕਿਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਗਿਆ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜਨਾ ਜਿਹੜੀ ਸਮੇਂ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਘਰਸ਼ੀ ਧਿਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਨੌਜਵਾਨੀ ਦੇ ਜਜ਼ਬੇ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਸਿਖਰ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦੇ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੈਰਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਿਨਾਰਾਕਸ਼ੀ ਨਾ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। 26 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਡੈਕੋਰ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਕਸੂਰਵਾਨ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਦਿੱਲੀ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕੇਂਦਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ? ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਾ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਬੈਕਫੁੱਟ 'ਤੇ ਆਇਆ ਸਿਰਫ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਤੰਤਰ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਦੇਖੋ ਕਿ ਉਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਉਹ ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਨੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਕੁਛ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂਆਂ ਵੱਲੋਂ ਬੇਲੋੜਾ ਦੇਸ਼ ਭਗਤੀ ਦਿਖਾਉਣੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਫਰਮਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫੁੱਲ ਚੜਾਉਣੇ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਕੇ ਆਪਦਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਹਮਾਇਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਹੈ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾੜਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਾੜ ਫੂਕ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਦੇਖੋ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਆ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣ 'ਚ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। 26 ਦੇ ਉਸ ਮਾਰਚ 'ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਫੁੱਲ ਵਰਖਾਏ
ठीक है ना जी। तो कोई भी दिल्ली का एक भी व्यक्ति, कोई चाहे दुकानदार आ चाहे कोई रहायश रहने वाला बंदा, 5 लाख किसान उसे दिल्ली में गए ट्रैक्टर समेत गए, किसी का कोई जानी माली नुकसान नहीं किया गया, बड़ा शांतमई संघर्ष है। तो मैं उदी ये गल करदा कि इन्होंने कुछ साढ़े जिहड़े आगू सी उन्होंने सरकारी फरमाना लागू किया, उहदे नाल संघर्ष नूं जिहड़ी आ ढा लगदी आ। जे आपां गल कहीए उत्थे विरोध होया, हुण किड्डा वड्डा विरोध होया कि संघर्ष नूं ढा ही लगी, कि पहलां तां उन्होंने कहा भी असीं दिल्ली मार्च करांगे, फिर उन्होंने कहा भी नहीं जी असीं जिहड़े जिहड़े ट्रैक्टर मार्च आ इह असीं बार्डरां ते ही करांगे। सो उत्थे इस गल दा विरोध होया, स्टेज किसी ने कैप्चर करती, जज्बा जिहड़ा सीगा उहने इह गल कही कि जे तुसीं लै के सानूं आए हो, जे लखां ट्रैक्टर लै के आए हो तां फिर तुसीं सानूं जाण दिओ, ठीक है ना। तो और वह जिहड़ियां जिहड़े गाहां दीआं गल्लां ने, वह भी तुसीं जदों उहनूं फरोलोगे, रिंग रोड ते जाण दी गल होई, रिंग रोड तों रोकिया गया, उत्थे टकराव बणाया, चलो बहुत कुछ इह सारियां गल्लां सी। तो पर सब तों वड्डी गल असीं इह कहिंदे आ कि जिहड़ी किसान जिहड़े आगू ने उन्हां नूं इन्हां दी जिहड़े नौजवान आ फड़े गए आ उन्हां दी पैरवाई तों भजणा नहीं चाहीदा। इस गल नाल लोकां दे मन दे अंदर नाराजता ते लोक जिहड़े आ इस गल ते इह जिहड़ी आ इह इह गल संघर्ष दे लई मैं समझदा कि चंगी गल। सिख स्टूडेंट फैडरेशन जो नौजवान गिरफ्तार हुए हैं 26 लाल किले वाले हमले जो उत्थे, देखो जी अज की तरीक तो असी उन्हां दे हक च हादा नारा मार रहे हैं, तो दिल्ली कमेटी जी उन्हां दे लई कानूनी लड़ाई लड़ रही है। असी भी अपने तौर पर जां श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है, तुसीं देखो तुहाडे सामने आ कि श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने 1,18,00,000 रुपया हाल तक शहीद परिवारों नूं देती है, हर जिहड़ा कोई उत्थे जिहड़ा आपदी जान गवा चुका। तो हुण दसो भी हाले किसानी कि ना, मैं उहदी मैं कोई ये नहीं करता की प्रोग्राम उन्हां दा की नहीं हैगा, पर मैं हुण गल कर तुलना की गल करदा कि हाले उन्हां किसी संस्थावां वल्लों कोई पैसा नहीं दिता गया। सो असीं उन्हां दी शलाघा इस करके कर रहे हैं कि वो इस औखे समय से इस संघर्ष दे नाल खड़े ने। देखो गुमराह शब्द नहीं वरतना चाहिए, दीप सिद्धू कोई अपने आप दे विच बहुत वड्डी संस्था नहीं है, दीप सिद्धू वह सारे सिस्टम का हिस्सा वा, वह एक व्यक्ति है, जिथे 200-400 बंदे गिरफ्तार किए गए जां हजारां बंदे गए उत्थे एक वह भी सीगा। सो इस करके जिहदी जो असीं जवानी की गल करते हैं तो दीप सिद्धू भी उहदे विच ही आ जांदा, कि मैं विशेष करके दीप सिद्धू का गल मैं कला उहदे नाम का जिक्र नहीं करांगा, फिर मैं कले का नाम जिक्र करांगा तो बाकी सारा नाम की उस जज्बे की जिवें कहते हैं तहीन होएगी। देखो ये गल्लां जिहड़ियां आने वाले समय उत्तर उभर के सामने आ जाणगियां, इस करके असीं कोई असीं उहदी ना कोई बहुत वड्डी हिमायत करदे आ ना अज दी तरीक विरोध करदे आ, क्योंकि संघर्ष दे नाल जुड़े जिहड़ा भी लोक आ कोई भी बशरा है असीं उहदी कदर करदे आ, उह भावें 1 कदम चलिया भावें 100 कदम चलिया। उन्हां कहा कि असीं किसान आगूआं दे नाल हाँ, पर जिन्हां नौजवानां नूं गिरफ्तार किया गया है उन्हां नूं रिहा करन लई किसान आगूआं नूं उन्हां दा समर्थन करना चाहिदा है। न्यूज डेस्क तों मोनिका दे नाल सनी चोपड़ा, वॉइस ऑफ पंजाब फिरोजपुर। वधेरे खबरां लई साडे वॉइस ऑफ पंजाब दे फेसबुक पेज नूं लाइक ते यूट्यूब चैनल नूं सबसक्राइब करो।